गाइस हमारे गेम के अंदर न्यू कार्स ऐड हो चुकी है। हाँ भाई, हमारे गेम के अंदर न्यू कार्स ऐड हो चुकी है। इसको आप कैसे लोगे, इसका चीट कोड होगा या लिंक, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस पहले आप इन सब कार्स को देख लीजिए, कितनी ज़्यादा बेहतरीन सी हमारी जो है न्यू कार्स लग रही है भाई साहब। अब देखो इधर साइड आपको एक और कार, ये कुछ काला और आसमानी कलर से मिलता जुलता इसका रंग है भाई साहब। इधर साइड आपको आसमानी, ग्रीन और थोड़ा सा काला। इधर साइड जो इसका कलर था उससे थोड़ा सा अलग हमारा ये है हमारी कार का रंग। मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ पहले तो देखो भाई, हमारी कार तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। उधर साइड आपको रोल्स रॉयल भी देखने को मिल रही होंगी। अगर आपने रोल्स रॉयल की वीडियो देखी नहीं तो जाओ यार देखो, उधर लिंक भी आपको मिल ही जाएगा। ये देखो भाई, अभी मैं बिना देरी से आपको बता देता हूँ इसका चीट कोड क्या होने वाला है। तो देखो, आप इसका कोई चीट कोड नहीं है। देखो, अगर आप कोई सी भी गाड़ी को मंगाओगे, देखो, और उसके बाद आप हमारे आरजी टूल में जाके लोड सीपी टाइप कर देना है। उसके बाद आपकी जो है गैलरी ओपन हो जाएंगी। उसके बाद आपको जो स्टाइल चाहिए, मतलब जो फ़ोटो चाहिए वो दबा देना। जैसे कि अभी मैंने मिलिट्री कार का वो फ़ोटो लिया है, तो देखो ये कुछ ज़्यादा ही अच्छी, छोड़ो भाई, ये बहुत ही ज़्यादा कुछ इस प्रकार से आप हमारी न्यू चीज़ को मतलब न्यू कार को ले पाओगे। और इसे आप हर कार के साथ कर सकते हो। अभी मैंने इसके साथ करा है। हाँ जरा देखो, अभी मैं दोबारा से टाइप करूँगा लोड सीपी। देखो लोड सीपी, मेरे सामने दोबारा से गैलरी ओपन हो चुकी है। और इस बार मैंने इस फ़ोटो को लेकर टाइप किया है सीपी। हाँ भाई, सीपी टाइप करने के बाद हमारी गाड़ी बन चुकी है कुछ इस प्रकार से, जो उधर भी बनी थी। मतलब एक जैसी फ़ोटो है, अलग अलग नहीं हो सकता। तो ये सब आप लोगों ने देख लिया। आप बोलोगे भाई फ़ोटो तो हमें दे दो। तो जैसे देखो भाई, मैं अभी गैलरी ओपन कर रहा हूँ, वैसे आप इसका स्क्रीनशॉट ले भी सकते हो। ना तो फिर आपको थोड़ा वेट कर लो, मैं आपको इसकी दे दूँगा। देखो भाई, लोड सीपी, LOCP टाइप करा। अभी देखो भाई, मैं गैलरी अपनी ओपन कर रहा हूँ। आपको चाहो तो आप फ़ोटो ले लेना भाई। हाँ, तो फ़ोटो ले तो स्क्रीनशॉट ले लेना। उसके बाद सीपी टाइप करके आपको जो चाहिए वो आप अपने कार के अंदर ले सकते हो। तो ये सब मैंने आपको बता दिया। न्यू रोल्स रॉयल के बारे में मैंने आपको अगली वीडियो में बता दिया है। चलो गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।